हेलो स्टूडेंट, जय हिंद टू ऑल। टुडे वी विल स्टार्ट दिस लवली मॉर्निंग विद गायत्री मंत्र, सो जॉइन योर हैंड्स एंड क्लोज योर आईज। This is your English class. Welcome back to your English class. Student, everybody is ready for the test? Everybody is ready? Good. What is the date? 11 September 2020. Friday. CA Revision Work Chapter 4. Student, firstly, we will revise chapter 4. After that, I will send you revision test. Okay, student? Everybody ready? And you give me the answer of the question. Aap log hi mujhe answer karenge. Okay? Ready, student? Sabhi bachon ne learn kiya hai na chapter 4? Yes or no? Yes. Super. Nice. Pick the correct answer. Pick the correct answer. आपको correct answer पे tick लगाना है student. First question is what was the color of Pranav's bag? Pranav's bag. There are two options. First is yellow, second is bright red. Yes, student, what was the color of Pranav school bag या Pranav bag? जो Pranav का bag था उसका color कैसा था? Student, there are two options. यहाँ पर कितने option है? How many option आ गया? Two options. आपको जो करेक्ट आंसर है उस पर क्या करना है स्टूडेंट? टिक करना है. ओके, नाउ गिव मी द आंसर. व्हाट वाज द कलर ऑफ प्रणव्स बैग? येलो, ब्राइट रेड. द आंसर विल बी ब्राइट रेड. गुड. सेकंड क्वेश्चन इज हु वाज Pranav's best friend? Okay, who was Pranav's best friend? A. Arun. B. A. Arun. Varun. Yes, student, give me the answer. Who was Pranav's best friend? यानी जो प्रणव का best friend था उसका name क्या था? कौन था प्रणव का best friend? Give me the answer, student. Arun या Varun? Arun. So you take on Arun. Okay? In this way, you tick the correct answer. इस तरीके से आप करेक्ट आंसर पर स्टूडेंट टिक करेंगे. ओके, नाउ द थर्ड क्वेश्चन इज वेयर, डब्ल्यू एच ई आर ई, वेयर डी आई डी डिड
PRANAV. Pranav. Scientific. Indra. Bus. Where did Pranav sit in the bus? यानी जो प्रणव था वो बस में कहां पर बैठा? There are two options. FRONT, front row. And another option is LAST, last. ROW, row. In the last row. Where did Pranav sit in the bus? यानी प्रणव जो था वो बस में कहां पर बैठा? फ्रंट रो या लास्ट रो? गिव मी द आंसर स्टूडेंट. वेयर, वेयर डी आई डिड पी आर ए एन ए वी प्रणव एस आई डी सिट आई एन इन टी एच ई द वी यू एस बस. वेयर डिड प्रणव सिट इन द बस? एफ आर ओ एन टी फ्रंट, आर ओ डब्ल्यू रो, एल ए एस टी लास्ट, ROW, last row. The correct answer will be last row. Yes, student. Where, fourth question is, where was Pranav's old school? Where was Pranav's old school? यानी where means कहाँ, was means था, Pranav's old school. Pranav का old school कहाँ पर था? In mess room. In Delhi. उसका जो old school था वो कहाँ पर था? Yes, student. Give me the answer. In yes, soon. Good. Okay. Move to the next question. Fifth question is F R I E N D S. Friends, I N C R E A S E. Increase. O U R R डैश यानी जो फ्रेंड्स हैं वो हमारा क्या इंक्रीज करते हैं, क्या बढ़ाते हैं? एस ओ डब्ल आर ओ डब्ल्यू सौरभ, सौरभ इन दुख, जे ओ आई एस जॉयस यानी वो हमारी खुशी इंक्रीज करते हैं या हमारे जो सौरभ हैं दुख है वो उन्हें इंक्रीज करते हैं. ये स्टूडेंट गिव मी द आंसर. फ्रेंड्स इंक्रीज आर जॉयस. जब हम फ्रेंड्स के साथ मिलते हैं तो हम क्या हो जाते हैं, खुश हो जाते हैं. आई एन एन. सिक्स क्वेश्चन इज I N N W H I C H. Which C L A W S class W A S was P R A N A V Pranav? In which class was Pranav? Yani Pranav कौन सी class में था? Second B, first B. The class, in which class was Pranav? Pranav was in class first B. Dear student. इस तरीके से आपके मिड ऑफ द चैप्टर में से भी क्वेश्चन पेपर में स्टूडेंट आएंगे. सो एवरी स्टूडेंट रीड द चैप्टर वेरी केयरफुली. इसीलिए सभी बच्चों को अपने चैप्टर को बहुत ही ध्यान से रीड करना है स्टूडेंट. क्लियर मेरे बच्चा? नाउ बच्चा मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7. C-O-M-P-L-E-T-E. Complete the spelling. P-E-L-L-I-N-G. There are two options.
ओके अब आप देखिए स्टूडेंट, करेक्ट आंसर विल बी स्टूडेंट पी आर ए एन ए यू प्रनाउ लुक एट डैश शाइनिंग देयर आर टू ऑप्शन एस ए के एच एस की आर यस कंप्लीट द स्पेलिंग स्टूडेंट आप बताइए मुझे इस कंप्लीट करके स्पेलिंग को स्पेलिंग इज दिस नोटिस्ड एंड ओ टी आई सी ई डी इन दिस वे वी कंप्लीट द स्पेलिंग तो टिक द करेक्ट आंसर आप कौन से नंबर पर टिक करेंगे फर्स्ट ऑप्शन इज या सेकेंड ऑप्शन इज करेक्ट सेकेंड ऑप्शन इज करेक्ट ओके इन दिस वे आपके एग्जाम में आ सकता है स्टूडेंट कंप्लीट द स्पेलिंग और नीचे आपको ऑप्शन दिया हो सकता है तो आपको देखना है कि विच ऑप्शन इज करेक्ट एट क्वेश्चन इज पी आर ए एन ए वे प्रणव एल डबल ओ के ए डी लुक्ड एट एट डैश शाइली एस एच वाई एल वाई शाइली प्रणव लुक्ड एट शाइली यानी प्रणव ने किसकी तरफ शर्मिंदगी से देखा सखी आर ए के एच आई राखी किसकी तरफ देखा स्टूडेंट करेक्ट आंसर विल बी सखी ओके नाइन्थ क्वेश्चन इज टी एच द एस सी एस डब्ल्यू एस स्कूल बी यू एस बस डब्ल्यू ए एस वॉज एफ आई डब्ल एल ई डी फिल्ड विद यानी जो स्कूल बस थी वो किससे भरी हुई थी सी एच आई एल डी आर एन चिल्ड्रन टी ई ए सी एच ई आर एस टीचर्स द स्कूल बस वॉज फिल्ड विद चिल्ड्रन वो क्या कर रहे थे दे वर लाफिंग एंड टॉकिंग लाउडली जो बहुत तेज से हंस रहे थे और बातें कर रहे थे टेंथ क्वेश्चन इज एस ए के एच ही वॉज इन क्लास डैश फर्स्ट ए फर्स्ट बी सखी वॉज इन क्लास डैश तो सखी थी वो कौन सी क्लास में थी फर्स्ट ए में थी या फर्स्ट बी में थी टू टेक द करेक्ट आंसर स्टूडेंट द करेक्ट आंसर विल बी फर्स्ट बी फर्स्ट बी डब्ल्यू बी सी ई एल ई डी आर ए टी सेलिब्रेट F R I E N D Friendship Day in the month of Dash यानी we celebrate हम celebrate करते हैं Friendship Day कौन से महीने में in the month of September August we celebrate Friendship Day in the month of August August हम August के महीने में Friendship Day celebrate करते हैं डियर स्टूडेंट इन दिस वे आपको एग्जाम में क्वेश्चन आंसर आएंगे स्टूडेंट आपको चैप्टर को बहुत ध्यान से रीड करना है कि मिड ऑफ द चैप्टर भी क्वेश्चन आंसर होंगे स्टूडेंट क्लियर एवरीबडी क्लियर एनी डाउट ओके नाउ मूव टू द होमवर्क होमवर्क इज लर्न पोयम Traffic light food test on Tuesday. Okay, Tuesday student.
आपका टेस्ट होगा पोएम का ट्रैफिक लाइट। स्टूडेंट आप सबको पोएम लर्न भी करनी है, मैं आपको लाइन कंप्लीट करने के लिए भी दे सकती हूँ, ओके। एंड बुक एक्सरसाइज ऑल्सो यू हैव टू लर्न। इट मीन्स जो ट्यूसडे आपका टेस्ट होगा स्टूडेंट, चैप्टर 3, चैप्टर 4 एंड पोएम, वो आपका एक मिक्स टेस्ट होगा। क्लियर स्टूडेंट? आज फ्राइडे है, सैटरडे मंडे, 3 days यू हैव। If any student have any problem, then personally call me. If your work is pending, then call me. अगर किसी बच्चे का कोई work pending है मेरे बच्चा, तो आप लोग मुझे call कर सकते हैं without hesitation. But every student complete your work and okay and do hard work. One more thing, every student read 1 page Hindi and 1 page English on daily basis. आप सभी को 1 page English and 1 page Hindi daily आप लोगों को read करना है स्टूडेंट, okay? मैं किसी दिन भी किसी बच्चे के घर कॉल करके फ़ोन से उसे रीडिंग करा के देख सकती हूँ स्टूडेंट, चैप्टर 3 and चैप्टर 4 इन इंग्लिश में। सो एवरीबडी रीड द चैप्टर, ओके स्टूडेंट? ओके बच्चा, bye bye, I will meet you in the next class. Take care, stay home, stay healthy.